بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم وأهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أصحابهم الرجس وطهارهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وأصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير سورہ ملک کی پانچویں آیت ہے. سورہ ملک قرآن مجید کا نہایت ہی مقدس محترم اور وہ بابرکت سورہ ہے جو ماہ رمضان میں ہر روز جس کے پڑھنے کی تاکید کی گئی. ابتدائی جو اشرہ ہیں اس میں سورہ حمد اور سورہ یاسین کے ساتھ سورہ ملک کی تلاوت کے لیے کہا گیا ہے. پہلے اشرے میں دو رکعت ہیں, دوسرے اشرے میں یہی چار رکعت ہیں, اور تیسرے اشرے میں یہی نماز چھ رکعت پڑھنی ہے جس میں ہم یاسین کے بعد سورہ ملک. تو لہٰذا سورہ ملک جس میں اللہ کی عظمت, اس کی بزرگی اور اس کی برتری کا ذکر ہے, اس تذکرے کے بعد اب جو آیتیں ہیں ان آیات میں اس بات کا تذکرہ ہے کہ جنہوں نے اس عظمت کا انکار کیا, جن لوگوں نے کفر اختیار کیا, جن لوگوں نے پروردگار کی عظمتوں کو جھٹلایا ہے, ان کا تذکرہ ہے. کہ ارشاد ہو رہا ہے کیونکہ ابھی تک آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ اللہ کی عظمت کو بتایا گیا کہ الذی خلق الموت والحیاۃ الذی بیدہ الملک. اس کے بعد کہا گیا کہ الذی خلق السبع سماوات طباقا, کہ وہ پروردگار وہ ہے کہ جس کے قبضے قدرت میں کائنات ہے. یہ ذکر ہوا کہ وہ پروردگار وہ ہے کہ جس نے موت و حیات کو خلق کیا. پھر کہا وہ پروردگار وہ ہے کہ جس نے سات آسمانوں کو تہ بتہ اور پہ در پہ اور جو ہے طبقات ہی شکل میں خلق کیا. ان تمام چیزوں کے تذکرے کے بعد کہ کائنات میں پھر کوئی تفاوت تم نہیں دیکھو گے, بار بار کائنات کے میں نظر دوڑاؤ, کوئی عیب کوئی نقص تم کائنات میں نہ پاؤ گے, بلکہ جب جب بھی تم نظر دوڑاؤ گے عظمت خالق تمہیں نظر آئے گی, اور مخلوقات اور خلق خدا کے درمیان میں ارتباط نظر آئے گا, ایک انسجام نظر آئے گا, ایک وحدت نظر آئے گی, ایک ارتباط اور ایک ہم آہنگی نظر آئے گی, اور تمہاری معرفت میں اضافہ ہوگا اور تمہاری عظمتوں میں اضافہ ہوگا. جس قدر تم کائنات میں غور کرو گے اتنا ہی تمہیں عظمت خالق نظر آئے گی, کیونکہ خلق میں جتنا غور کریں گے خالق کی عظمت واضح ہوگی. اسی لیے کہا گیا کہ لا تفکروا فی ذات اللہ بل تفکروا فی اعلی اللہ, اللہ کی ذات میں فکر کرنے کی کوشش مت کرو بلکہ اس کے آثار میں غور و فکر کی کوشش. اس لیے کہ ذات تمہاری دسترس سے باہر ہے لیکن صفات لیکن آثار تمہاری دسترس میں ہیں, تمہاری دسترس میں ہیں, تمہارے سامنے ہیں, اسے تم غور کر سکتے ہو, تم چھو سکتے ہو, تم زمین کو چھو سکتے ہو جبکہ یہ اللہ کے مخلوق, تم مخلوق کو چھو سکتے ہو, اسے دیکھ سکتے ہو, اسے پرکھ سکتے ہو, اپنی انہی مادی نگاہوں سے تم آسمان کا مشاہدہ کر سکتے ہو, ستاروں کا مشاہدہ کر سکتے ہو, کواکب کا مشاہدہ کر سکتے ہو. یہ مادی دنیا یہ تمہارے دسترس میں ہے, تم اس پہ غور کر سکتے ہو, لیکن ذات پروردگار تمہارے اس دسترس سے باہر ہے, وہ تمہارے ان مادی نگاہوں سے نظر نہیں آ سکتی, تمہارے ان مادی کانوں سے سنائی نہیں دے سکتی. تو جو چیز اگر تمہیں خالق کی عظمت ہی کو جاننا ہے, غیب پر ایمان لانا ہے, تو اس آثار کے ذریعے سے تم لا سکتے ہو جو تمہارے سامنے ہیں. اس پر تم جتنا چاہے اتنا غور کر سکتے ہو,
क्योंकि ये तुम्हारे हाथ में छू सकते हो, परख सकते हो, ठोक बजा के तुम देख सकते हो। तो तुम तस्वीर में जितना गौर करोगे मुसव्विर की अजमत तुम्हें उतना ही वाजह तौर पर नजर आएगी, क्योंकि तस्वीर तुम्हारे हाथ में है, मुसव्विर तुम्हारे सामने नहीं, तस्वीर तुम्हारे सामने है। नक्काश तुम्हारे सामने नहीं है, नक्श तुम्हारे सामने है। नक्श पर यादी है, नक्श पर यादी है, किसकी शूखी है तहरीर का, कागजी है पैरहन हर पे करे तस्वीर का। तो नक्श पर यादी है, किसकी शूखी है तस्वीर का। ये तिफल, ये बच्चा, ये पुकार रहा है, फरियाद कर रहा है कि आखिर किसने इस तस्वीर को बनाया है, इस खूबसूरत फतबारक अल्लाह अहसन अल्खालिकीन, कि कितना अजीम और बालातर है, कितना जो है बेहतरीन खालिक है जिसने बेहतरीन तस्वीर को बनाया। जब आप सबसे बेहतर तस्वीर को देखेंगे तो कहेंगे इसका बनाने वाला कितना बेहतर है। यूं तो निगार खाना ने हर तस्वीर उसी की बनी हुई है, लेकिन कोई तस्वीर उसकी अजमतों को उस तरह से वाज़े नहीं करती, ना उसकी समात को बताती है, ना उसकी बसारत का पता देती है, ना उसके तकल्लुम का पता देती है। लेकिन एक तस्वीर ऐसी बनाई है परवरदिगार ने कि जो जीती जागती तस्वीर है, जो समी भी है बसीर भी है, एक ऐसी तस्वीर है जो चलती भी है, फिरती भी है, सुनती भी है, समझती भी है। और अपने आपने एक ऐसी गुड़ा बनाया है, ऐसी गुड़िया बनाई है जो सुनने वाली है। मुक्की गुड़िया भी आपने देखी होगी, आंखें तो है लेकिन देखती नहीं है, ऐसी गुड़िया भी है। कान बना दिया आपने लेकिन सुनने वाली नहीं, लेकिन एक ऐसा गुड़ा कि जो देखता भी है, सुनता भी है, बोलता भी है, तो उसकी कीमत बढ़ जाती है, इसकी कीमत में इजाफा हो जाता है। कि ये देखने वाला भी है, एक ऐसा घोड़ा है जो देखता भी है, सुनता भी है, बोलता भी है, हंसता भी है, रोता भी है, चलता भी है, फिरता भी है, अपनी मर्जी से सोता है, अपनी मर्जी से जागता है। तो कितना बड़ा कीमती हो गया। इससे बढ़कर खुद से आपने जो चीज उसमें भर दी है उसी हिसाब से नहीं चलता है वो, जितनी आवाज आपने उसमें फिट की है उतना ही नहीं, बल्कि वो अपने से बोलता है, अपने से समझने की कोशिश करता है, तो उसकी कीमत और बढ़ जाती है। तो इंसान एक ऐसा मुजस्मा है कि जो चलने वाला भी है, फिरने वाला भी है, बोलने वाला भी है, सुनने, तो इसकी कदर बहुत ज्यादा है। उसके बाद ये सारी चीजें तो जानवर में भी है, लेकिन खुद से डिसीशन लेना, खुद से फैसला करना, और ऐसा फैसला करना कि कभी अपने ही खिलाफ फैसला करना, मुनसिफ भी वही है, मुजरिम भी वही। तो ये कैफियत जो है ना इंसान के अंदर पाई जाती है। लिहाजा इंसान सबसे कीमती मखलूक है, सबसे कीमती तस्वीर है ये निगार खाने की, लिहाजा ये उसकी अजमत की दलील है। ये सारी चीजें कायनात में पाई जाती हैं जिसमें कोई नक्स कोई ऐब हमको ढूंढने से भी नहीं मिलता, और ये सब खालिक की तरफ इशारा करते हैं। लेकिन अब ये वो आयतें हैं जहां पर कोई इन अजमतों को झुठलाता है, कोई हकीकतों का इनकार कर देता है, कोई वाकईत का इनकार कर देता है। यानी ऐसे भी लोग हैं कि जो खुदावंद आलम ही का इनकार कर देते हैं, अफिल्लाह शक, जबकि अल्लाह सुबहान व तआला काबिले शक नहीं है, काबिले रद्द नहीं है, काबिले तरदीद नहीं है, एक ऐसी हकीकत है जिसका कोई इनकार नहीं कर सकता है। लेकिन उसके बावजूद भी, ये सब चीजें देखने के बावजूद भी लोग इनकार कर देते हैं, और इन तमाम चीजों को देख कर उसको झुठला देते हैं। इसकी तरफ इशारा हो रहा है आज की इन आयतों में, जबकि तुम देख रहे हो लकद ज़य्यन्ना समाअ दुनिया बे मसाबीहा, कि यकीनन हमने इस आयत में
अजमत की तरफ भी इशारा, और यहीं से जो है ना रुख मोड़ा गया है उन लोगों की तरफ कि जिन्होंने इनकार किया है। वल्लकद ज़य्यन्ना समाअ दुनिया बिमसाबीहा, कि हमने आसमान दुनिया को, निचले आसमान को रोशन चराहों से मुनव्वर कर दिया है। मसाबी मिसबाह की जमा है, मसाबी मिसबाह कहते हैं चराग को, मसाबी कहते हैं चरागों को, यानी रोशन चरागों से हमने इस दुनिया को सजा दिया है। कौन सी दुनिया? जो मंजूमे शमसी की दुनिया है, जो निचले आसमान, जो सबसे निचला आसमान है उसको जो है हमने, यानी आप ये जितना कुछ निजाम देख रहे हैं ये तो निचले आसमान का है, सबसे पस्त आसमान का है जो हमसे करीब है, जिसको ज़य्यन्न समा दुनिया कहा है। दुनिया यानी नजदीक तरीन निचली चीज, अदना चीज, अदना से दनी है, दनी का मौनस दुनिया है, अदना यानी पस चीज, दनी यानी पस, दनी का भी मौनस है दुनिया, यानी पस से पस्तर चीज को दुनिया कहते हैं। तो कहा कि लगत ज़य्यन्ना समाअ दुनिया, कि हमने मुज़य्यन कर दिया है निचले आसमान को, समाए दुनिया को, यानी कई आसमान है, उन आसमानों में निचला जो आसमान है उसको हमने रोशन कर दिया है, किससे? और रोशन चराहों से, मसाबी से, रोशन चराहों से मुज़य्यन कर दिया है। वजअलनाहा रुजूमन लिश्शयातीन, और शयातीन के लिए तीर करार दिया है, तीर करार दिया है, और इन्हें तीर करार दिया है शयातीन के लिए। वजअलनाहा रुजूमन लिश्शयातीन वअअतदना लहुम अज़ाबस्सईर, और हमने अजाब जहन्नम को आमदा किया है, वअअतदना लहुम अज़ाब सईर, और जो है हमने अजाब जहन्नम को, दोज़ख को आमदा कर दिया है उन लोगों के लिए कि जो इनकार करने वाले हैं, जो शयातीन के तीरों का निशाना बनते हैं, उन लोगों के लिए जो है ना हमने अजाब जहन्नम को, ये आसमान पे जो शोब होते हैं, जो तीर होते हैं, वो जो है जो एक जगह से दूसरी जगह की तरफ दौड़ते हैं और उसके बाद जो है उसमें पुर्जे निकलते हैं, तो वो जो है उसको ताबीर किया गया है कि जो है ये संसार करने वाले हैं शयातीन। वलिल्लज़ीना कफरु, और जिन लोगों ने कुफ्र इख्तियार किया है अपने परवरदिगार का, वलिल्लज़ीना कफरु बिरब्बिहिम, और जिन लोगों ने अपने परवरदिगार को झुठलाया है, और जिन लोगों ने अपने परवरदिगार का इनकार किया है, कुफ्र इख्तियार किया है, वलिल्लज़ीना कफरु बिरब्बिहिम, जिन्होंने अपने परवरदिगार का इनकार किया है, अज़ाब जहन्नम व बिअसल मसीर, उनके लिए जहन्नम का अजाब मुहैया किया गया है, वो बेअसल मसीर और वो बदतरीन ठिकाना है। वलिल्लज़ीना कफरू बिरब्बिहिम अजाब जहन्नम, जिन लोगों ने कुफ्र इख्तियार किया है उनके लिए अजाब जहन्नम रखा गया है, और ये अजाब जहन्नम बेअसल मसीर यानी बदतरीन ठिकाना है। क्योंकि जहन्नम क्यों इस कदर दर्दनाक है? क्योंकि ये गजब परवरदिगार की निशानी है, यानी ये गजब का नमूना है। वो चीज कितनी तकलीफ दी होगी जब अल्लाह गजबनाक हो जाए, यानी कुदरत का गजब जो है ने, कुदरत के गजब ने इसे बनाया है, तो जो चीज कुदरत का गजब हो वो उसका मुकाबला कोई ताकत नहीं कर सकती है, और उसकी ताबीर भी नहीं की जा सकती है। जिस तरह से जन्नत की ताबीर नहीं की जा सकती है कि जन्नत किस किस्म की होगी, इसी तरह से जहन्नम की भी ताबीर नहीं की जा सकती है कि जहन्नम किस, इसलिए कि जन्नत उसके लुत्फ और रहम का नमूना है, तो जहन्नम उसके गजब की निशानी है।
तो जो जिस चीज को उसने उसके गजब ने भड़काया है वो चीज किस कदर खतरनाक होगी और वो चीज किस कदर जो है दर्दनाक होगी जिसको गजब ने जन्म दिया है। इसकी जाहिरी सी मिसाल आप देखेंगे कि यही नसीम सुबह के झोंके जो इतने लतीफ आपको महसूस होते हैं, यही हवाएं जब गजबनाक हो जाती हैं तो इन हवाओं का गजब हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। यही हवाएं जब रुख मोड़ लेती हैं और जब जोश में आ जाती हैं और गजबनाक होकर तूफानी शक्ल इख्तियार कर लेती हैं तो मकान अपनी जगह से उखड़ जाते हैं, दरख्त अपनी जगह से गिर जाते हैं। यही हवाएं जब तेजी से चलती हैं तो दरख्त गिर जाते हैं, बड़ी बड़ी इमारतें जो हैं वो जमींदोज हो जाती हैं। सिर्फ हवाएं अगर गजबनाक हो जाएं तो ये हालत जमीन पर हो जाती है। अगर सूरज गजबनाक हो जाए तो पूरी जमीन के हर हर जर्रे को भून के राख कर दे। इंसान जो है वो राख का ढेर बन जाए, कोयला बन जाए और जल के राख हो जाए अगर सूरज गजबनाक हो जाता है। इसी तरह से दरिया अगर गजबनाक हो जाए तो एक ऐसी बड़ी लहरें कि सुनामी जिस तरह से आती है, तो जब ये सैलाब की शक्ल इख्तियार कर ले तो उसका मुकाबला यानी सुनामी का मुकाबला हम जैसे इंसान कर सकते हैं या हमारी बनाई हुई इमारतें उसका मुकाबला कर सकती हैं। जब उसकी गजब का उसकी मखलूकात अगर गजबनाक हो जाए तो इंसान उसका मुकाबला नहीं कर सकता। तो अगर खालिक़े कायनात गजबनाक हो जाए तो उस गजब का मुकाबला कौन सी चीज कर सकती है? तो जहन्नम उसके गजब जिस चीज को उसके गजब ने भड़काया है उस चीज को तो कौन सी ताकत है जो उसको ठंडा कर सके जिस चीज को उसके गजब ने जो है वो भड़काया हो। तो जिस पर अल्लाह गजबनाक हो जाए तो उसके लिए वो अगर उसका हल्का सा गजब भी उसका हमारे लिए और आम इंसानों के लिए बहुत ही ज्यादा तकलीफ थे, उसका हम शुमार भी नहीं कर सकते। तेज रफ्तार गाड़ी अगर आपको बोसा भी दे दे हल्का सा तो आप कितनी दूर जाके गिरेंगे? तेज रफ्तार ट्रेन के सामने आप आ जाइए, तेज रफ्तार गाड़ी के सामने आप आ जाएंगे, अगर वो हल्का सा भी लगेगा आपको तो आपको कितनी जोर का झटका लगेगा। तो यानी हम जितनी तेज रफ्तार चल रहे हैं उसका हल्का सा उसका टच कर लेना, हल्का सा वो आपकी तरफ उसका रुख कर लेना, वो आप बर्दाश्त नहीं कर सकते। जो इस कदर ताकतवर है, इस कदर कुदरतमंद है, इस कदर जिसकी कुदरत ने जो है पहाड़ों को जन्म दिया है, जिसकी कुदरत ने जो है रूई के गोले को इतना सख्त कर दिया है कि वो पहाड़ बन गए, है ना, उसने जो है इस कदर जो है गोया जो है किसी शय को पिघला दिया है कि वो पानी की शक्ल अख्तियार कर लिए, किसी पानी को ऐसे जमा दिया है कि वो जमीन की शक्ल अख्तियार कर। तो मालूम ये हुआ कि उसका थोड़ा सा जो है ना किसी शय की तरफ रुख कर लेना, उसकी मोहब्बत भी हमने देखी और उसका गजब भी। उसकी मोहब्बत इस कदर ज्यादा है, उसका लुत्फ इस कदर ज्यादा है कि जिसके लुत्फ ने हमें जो है ये पूरी कायनात इस कदर गजबनाक कायनात में हम चैन से बैठे हुए हैं, ये इसका कितना बड़ा लुत्फ है कि हमारा इस जमीन पर चलना खुद एक किस्म का अजीब मौजजा है। एक नन्ना एक जो है ना कमजोर वजूद और इन हवाओं के मुकाबले में चल रहा है, एक कमजोर वजूद इन फजाओं के सांस ले रहा है। सबसे कमजोर अगर जिस्मानी तौर पे कोई वजूद है तो हमारा वजूद है,
कि जो ना हवाओं का मुकाबला कर सकता है, ना जो है फजा जो ना जो है समंदर के थपेड़ों का मुकाबला कर सकता है, उसके बावजूद भी अल्लाह ने इन सबको राम कर दिया है इस इंसान के सामने, तो ये खुद एक मौजज़ा है। लेकिन ये उसका लुत्फ है, इसका लुत्फ है, वो चाहे तो जहन्नम को हमारे लिए जन्नत बना दे और वो चाहे तो जन्नत को जहन्नम कर दे। ये सब चीजें क्यों हो रही है? तो जहन्नम उसने बनाया नहीं है हमारे लिए, बल्कि हमारे गुनाहों ने जहन्नम को जन्म दिया है। वातदना, और हमने मुहैया किया किसके लिए? कुफ्र अख्तियार कर, यानी हमारे कुफ्र ने जहन्नम को जन्म दिया है, हमारे इनकार ने जहन्नम को खल्क किया है। अल्लाह ने जहन्नम को खल्क नहीं किया है, बल्कि हमारे कुफ्र ने उसे खल्क किया है, हमारे कुफ्र ने उसको खल्क किया है, हमारे इनकार ने जो है जहन्नम को खल्क किया है, हमारे आमाल ने जहन्नम को खल्क किया है। अल्लाह ने जहन्नम को नहीं खल्क किया है, बल्कि हमारे आमाल ने उसे गजबनाक कर दिया है। हमारे आमाल की वजह से जो है हमारे आमाल ने जहन्नम बनाया है, हमने जहन्नम को मुहैया किया है, और हम अपने आमाल को जब तजस्सुम की शक्ल में देखेंगे तो वही आमाल हमें अजाब बन के काटने लगेंगे। यही हमारे आमाल, ये हमारे लिए जहां इंसान के आमाल जन्नत भी बनाते हैं जहन्नम भी बनाते हैं, यानी ये जहन्नम हम बना रहे हैं जो हम अपने बनाई हुई जहन्नम में जाने वाले हैं। ऐसा नहीं कि हम ये तसव्वुर करें, बंदे ये तसव्वुर करें कि क्या अल्लाह जो है किस कदर जो है नऊज़ बिल्लाह हम पे ज़ुल्म करेगा, इस कमजोर इंसानों के लिए जहन्नम खल्क कर दिया, उसको जो है इस कदर दर्दनाक अज़ाब में मुब्तला करेगा, ये कैसा खुदा है, ये कैसा होता है कि जो ये कह रहा है कि वह आदत नहुम अदाब सईर, कि हमने उनके लिए जो है दर्दनाक अजाब रखा है। वो कैसा खुदा है जो ये कहता है कि वल्लिल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम, जिन्होंने अपने रब का इनकार किया, अज़ाब जहन्नम उनके लिए अज़ाब जहन्नम है, वो बेअसल मसीर और वो बहुत बदतरीन ठिकाना है, यानी इनकार करने वालों के लिए उसने जो है अज़ाब जहन्नम रखा है और वो बदतरीन ठिकाना होगा उन लोगों के लिए। तो ये किस किस्म की बात है कि अल्लाह सुब्हानहु तआला के ताल्लुक से क्या हम ये गुमान भी कर सकते हैं कि वो अपने उन बंदों को आग में डाल देगा जिन बंदों को उसने इतने प्यार से पाला है? माएं जो सिर्फ वसीला बनते हैं अपने बच्चों को जन्म देने के लिए, वो अपने बच्चों को चोट खाता हुआ देख नहीं सकते, उन्हें कोई तकलीफ, उनकी कोई तकलीफ वो बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो जिसने इंसानों को खल्क किया है वो कैसे जहन्नम में तड़पता हुआ इंसान को देख सकता है? जो खालिक़े कायनात है, जिसने हमें इतने प्यार से पाला है कि हमारे लिए जो है इतनी चीज़ें मुहैया की हैं कि हमारा रोना उसको गवारा नहीं है, कि हमें भूख लगने से पहले उसने हमारे लिए खाने का इंतज़ाम कर दिया, जैसे माएँ बच्चा भूख लगने से पहले उनके लिए खाना तैयार कर देती हैं, बच्चे को प्यास लगने से पहले पानी का इंतज़ाम कर देती हैं, कि उसके लिए धूप और छांव से बचाने का इंतज़ाम किया जाता है, इसी तरह से इससे कहीं ज़्यादा परवरदिगार ने हमें जो है यहाँ पर जो है वो सहूलतें फराहम की हैं, इस प्यार से हमको पाला है कि हमको भूख लगने से पहले हमारे लिए खाने का इंतज़ाम कर दिया है। क्या संग्रेज़े खा के भी हम जी लेते, लेकिन हमारे लिए चावल का इंतज़ाम, गेहूँ का इंतज़ाम, ऐसे इस कदर जन्नत के मेवों का, जन्नत उसने ज़मीन पे भेज दी हमारे लिए, जन्नत किसे कहते हैं? यही बाग, ये बहारें, यही जन्नत है। तो ये सारी चीज़ें हमें मुहैया कर दी गई, जो ये इसी ज़मीन पर हमें भूख लगती है तो हमारे लिए जो है यहाँ पे चावल उगाए जा रहे हैं, हमारे ज़मीन के अंदर से निकल रहे हैं, उसकी छाती को तोड़ के जो है अंदर से जो है दाने निकल रहे हैं, ये किस कदर, ये किसके लिए निकल रहे हैं?
ये जमीन के अंदर से जो चावल निकल रहे हैं वो किसके लिए, जमीन के सीने को चाक करके जो गेहूं निकल रहे हैं वो किसके लिए, ये जौ जो बरामद हो रही है ये किसके लिए, इसी तरह से जो है इसके सीने से जो मेवे निकल रहे हैं ये किस कदर मौजूद नुमा है, ये सब इंसान के लिए रखे गए हैं, ये सब किसके लिए है, गौर करते जाए इन बागात का मुशाहिदा कीजिए, इसको अल्लाह ने किसके लिए आमादा किया है, पहले ये सोचिए। ये दरख्तों पर जो मेवे फल लगाए गए हैं ये किसके लिए है, कभी इंसान सोचे किसके लिए बन रहा है ये सब, किसके लिए पक रहा है ये सब पकवान, ये दरख्तों पर मेवे पक रहे हैं किसके लिए तैयार हो रहे हैं, ये किसके लिए, ये प्यार मोहब्बतें ये सब किसके लिए, ये हवाएं किसके लिए चल रही है, ये फजाएं किसके लिए, ये सब इंसान के लिए। और कहा गया है कि ये तुम यहाँ रहते हो ना, ये तुम्हारा आसमान है, तो तुम्हारे आसमान को हमने सितारों से चमका दिया है, ये तुम्हारी जमीन को हमने हरियाली, ये जो है कालीन बिछा दिया है, हरियाली का कालीन बिछा दिया, ये तुम्हारे पैर जो है वो नाजुक पैर जो है जमीन खुदरीली जमीन पर जो है वो जो है तकलीफ ना पहुंचे तुम्हारे पैरों को, लिहाजा हरियाली पे चलिए आप, हरियाली आपके लिए उगाई गई है, ये जमीन पे कालीन आपके लिए बिछाई गई है, ये जो है दरख्तों की छाव में आप आराम करिए, इसके लिए जो है ये सारी चीजें, और ये सारी ये जो सारी इमारत आपने बनाई है इसका जो है असल खाम माल तो अल्लाह ने आपके लिए बनाया है, ये सीमेंट ये चूना इसके अंदर ये गारा इसके अंदर ये सलाहियत कि आप मकान बना सके, ये सारी चीजें कहाँ से इंसान ले रहा है, कहीं से मंगवा रहा है, ये जो मैटर इस ये जो मकान का है ये कहीं से कहीं दूसरी दुनिया से आ रहा है, ये यहीं से सारी चीजें तैयार की जा रही हैं, ये जो लिबास आप पहन रहे हैं इसकी इस ये कहाँ से जो रूई बन रही है, ये रूई तो दरख्तों से निकल रही है, दरख्तों से उनमें रूई तक पैदा की जा रही है, वरना ये सारी चीजें तो यहीं से आ रही है, ये रेशम का कपड़ा ये सारी आप कहीं दूसरी दुनिया से जो है ये आपके लिए इम्पोर्ट हो रहा है या आप यहीं से बनाए जा रहे हैं सारी चीजें, ये सारी चीजें यहाँ रखी गई हैं, आपको सलाहियत भी उसने दे दी है, वरना जानवरों ने कोई दुनिया नहीं बनाई अपने लिए कोई इमारत नहीं तामीर की किसी जानवर ने, इनका कोई ऐसा घोंसला नहीं है, ऐसा घर नहीं है, बिल्डिंगें जानवरों ने नहीं बनाई है अपने लिए, टेलीफोन का इंतजाम जानवरों ने नहीं किया आपस में बातचीत कर, ये सारी सलाहियतें आपके अंदर दी, ये सारी चीजों को आपके लिए मुसाहर कर दिया है, और ये कहा ये सब किस तुम्हारे लिए है, तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए है, ये सबको तुम्हारे लिए आमदा कर दिया है, हर चीज को तुम्हारे लिए आराम कर दिया है, यानी तुम्हारे तुम्हें इसके लिए मुसक्कर कर दिया, सखर लको मा फिस समावात व मा फिल अर्ज़, और जो कुछ भी जमीन व आसमान में हमने तुम्हारे लिए मुसक्कर कर दिया है, यानी तुम्हारी तस्खीर में है, तुम्हारे कुदरत में, तुम जैसे चाहो इसको इस्तेमाल करो, ये कुछ बोलेगी नहीं, तुम जमीन पे सब्बल मारो जमीन जो है रोएगी नहीं, नहीं इंसान मार रहा है, वो जो चाहे कर सकता है, जितना चाहे हम पे जुल्म करे उसे जुल्म नहीं कहा जाएगा, आप खोद डालिए पूरी जमीन को उसे जुल्म नहीं कहा जाएगा, आपके लिए तस्खीर कर दिया, जिस घोड़े पे चाय उचक के बैठ जाएंगे वो रोएगा नहीं, घोड़ा कहेगा जिसके लिए मुझे बनाया गया है वही तो सवार हो रहा है, तो वो तो खुश होगा कि ये घोड़े बनाए गए, वो झुका हुआ वो तो कह रहा है सवार हो जाइए मेरी पीठ आधी के लिए है, तो ये जो है ये तो तस्खीर कर दिया गया है ना, मुसखर कर दिया गया है, इनके चेहरे बता रहे हैं ये आपके सामने झुके हुए, इनकी पीठें बता रही हैं कि इनके ऊपर आपको बैठने के लिए बनाया गया है, ये जो है आपको बैठने के लिए है, ये आपकी सवारियां हैं, इस ऊंट पे आप सफर कीजिए, ये घोड़े पे आप सवारी कीजिए, ये लाड़ ये प्यार आखिर हो क्यों रहा है, ये क्यों नहीं समझ रहे हैं, ये सब कुछ हो क्यों रहा है आखिर, ये इस कदर मोहब्बतों से पाला क्यों जा रहा है, इतनी बड़ी कुदरत आपके इस्तेमाल में क्यों लाई जा रही है, इस बात पे भी तो कोई इंसान गौर करे कि इतनी बड़ी कायनात और इस पर इतना बड़ा तसर्रुफ, आप शहजादे हैं बादशाह हैं कौन है आप कि आपके लिए इस कदर जो है प्यार, इस कदर आपके लिए मोहब्बतें कि आपके लिए सारे जानवर झुके हुए हैं, उनकी पीठ झुकी हुई है आपके सामने, कोई सर नहीं उठाता आपके सामने, ये आपका रोबो जलाल क्या है कि
अगर आप जंगल में चले जाएं तो सब आपसे घबराते हैं, ये आपका खौफ आपकी दहशत इस कदर तारीफ है कि तुझे जानवर भाग जाते हैं आपको देख के कि ये आ रहे हैं बादशाह सलामत, शेर भी ये तो घबरा रहा है, गीदड़ भी ये तो घबरा रहा है, तो सबको जो है आपने जाल में फांस के जू में ला के छोड़ दिया। ये आपकी कुदरत का करिश्मा है कि आपने शेर को भी पिंजरे में डाल दिया, आपकी कुदरत का ये कमाल है। तो ये जो आपकी जो आपकी जो शहनशाहियत यहाँ चल रही है, जो आपका जलाल यहाँ पर है, ये रोब व जलाल इतनी बड़ी कायनात पे आपको तसर्रुफ का हक ये किसने आपको दिया है कि आपके सामने जो है कोई कुछ नहीं बोलता, आपके लिए बारिश आसमान से बारिश नाजिल हो रही है आपकी खातिर कि आप नहाए बारिश में ठहर के, शवर लगाया गया है आपके नहाइए आप धोइए आपके लिए, आप यहाँ बैठे रहिए समंदर का पानी हम ला के बरसाते हैं आपके लिए, ये जो अब्र आपकी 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 तवाज़ों में लगा हुआ है, आप बैठिए सलामत, आपको जाने की जरूरत नहीं है हुजूर, आप यहीं पर जमीन खोदिए आपके लिए चश्मा उबलेगा पानी का, आप कहाँ समंदरों की तरफ जा रहे हैं, आप कहाँ सहमत उठा रहे हैं, आप यहीं पर घर में बैठ के आप सफर खोदिए, यहाँ से आपके आपको चश्मा जा रहे हो, घर में बैठ के आप पानी पीजिए, आप कहाँ आप पानी पीजिए, यही वजू करिए, यही नमाज पढ़िए, आपको जो है कहीं जाने की जरूरत नहीं है, घर के अंदर चश्मे उभर रहे हैं आपके, ये कितना बड़ा कमाल है। आपके सर पे बारिश हो रही है, जमीन से जो है कुएं से पानी निकल रहा है आपके लिए, घर के अंदर जो है झाड़ लगा हुआ है उस पे अमरूद लगे हुए हैं, सेब लगे हुए हैं, संतरे लगे हुए हैं, घर के अंदर पूरी जन्नत आपने घर के अंदर बना ली है। क्या चाहिए, क्या खाना चाहते हैं आप, क्या पीना चाहते हैं आप, आप किसी के इस्तेमाल में नहीं आ रहे हैं, सब आपके इस्तेमाल में आ रहे हैं, ये जानवर आपके इस्तेमाल में आ रहे हैं, दरख्त आपके इस्तेमाल में आ रहे हैं, जमीन आपके इस्तेमाल में आ रही है, आसमान आपके इस्तेमाल में आ रहा है, आप जो है अंधेरे में सो रहे हैं तो आपके लिए सितारे झिलमिला रहे हैं, जैसे जैसे नाइट बल्ब लगा के कोई सोता है, यानी ये इतनी रोशनी नहीं चाहिए हमको, जो है चांद की रोशनी भी चल रही तो सितारों की चमक आपके लिए है, तो आप जब लेटे तो जो है आपको झिलमिल करते हुए सितारे आपको जो है ना वो आपका दिल बहला रहे हैं, फिर सुबह उठेंगे तो नसीमे सहर के झोंके आपके लिए पंखा लेके ठहरे हुए हैं, ये सब जो है ना ये लाड़ ये प्यार ये सब चीजें कि आप उठते ही जो है वो सूरज की कंदील आहिस्ता आहिस्ता बढ़ा दी जा रही है कि अभी आप उठ के जो है काम करेंगे, अभी जो है नौकरी जगते जाने वाले हैं, अभी आप लिखने पढ़ने की के लिए जो है आप किताब उठा के आप पढ़ेंगे ना, तो लिहाजा आहिस्ता आहिस्ता जो है ना चराग की कंदील जो है बढ़ा दी जा रही है, लौ बढ़ रही है आहिस्ता आहिस्ता, जब आप थक जाते हैं तो लौ आहिस्ता आहिस्ता कम करी जा रही है, ये इतना प्यार आपको मिल रहा है, इतनी मोहब्बतें आपको दी जा रही है कि अब आप थक गए धूप की रोशनी से तो कहा नहीं अब मैं थक गया हूँ, अब चले चला गुल कर, अब आहिस्ता आहिस्ता शाम आ जाएगी, असर का वक्त आएगा, ढलेगा सूरज और आहिस्ता आहिस्ता आपके लिए आराम दे मौसम हो जाएगा, फिर आप सोना चाहेंगे तो पूरा सूरज को पूरी तरीके से जो है गुरूब करवा दिया जाएगा, और उसके बाद जो है वो सूरज जाएगा तो चांद नमोदार होगा, सितारे नमोदार होंगे कि आप आराम फरमा रहे हैं, जब तक आप सोते रहेंगे अंधेरा ही अंधेरा रहेगा, जब आप उठेंगे तो सूरज तुलू कर दिया जाएगा, कितना प्यार आपको मिल रहा है, उसके बावजूद ये सब चीजें ये असमतें ये सारी चीजें आपके लिए तैयार है आमदा है आपके लिए मुहैया की गई है, लेकिन इन सब का इनकार, इस सब का इनकार, अब वो किस कसम का वशी होगा जो कहेगा कि नहीं हम इस सब चीज का इनकार कर देंगे, ये प्यार मोहब्बतों को ठुकरा देंगे, तूने जो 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 कुछ किया है हम उसको कुछ नहीं चाहिए, हमको न जो है तेरा प्यार चाहिए न तेरी मोहब्बतें चाहिए, इन ये सब चीजें जो आपको कोई थोड़ी सी चीज आपको देता है, ये आपको गोया जो है ना किसी ने आपके अंधेरे कमरे में अगर कोई चराग रोशन कर देता है तो आप उसका शुक्रिया अदा करते हैं, शुक्रिया आपका,
कि आपने हमारे अंधेरे घर में रोशनी ले आई, आपका शुक्रिया। जब कभी आपको जो है कोई थोड़ी सी कोई मेवे ला के देता है आपके घर में, आप उसका शुक्रिया अदा करते हैं, लेकिन आप उसका शुक्रिया नहीं अदा कर रहे हैं जो मुसलसल आपको आपके अंधेरे को उजाले में बदल रहा है, जिस जो मुसलसल आपको जो है गजा फराहम कर रहा है, जो मुसलसल आपके लिए आराम फराहम कर रहा है, आपने कभी उसका शुक्रिया नहीं अदा किया, और कभी आपने जो है इस कायनात में गौर फिक्र कोशिश ही नहीं की कि क्या दिया अल्लाह ने हमें। हमेशा रोना इस बात का है कि क्या नहीं दिया है, लेकिन कोई इस बात पे गौर नहीं करता कि क्या दे दिया है, कितनी चीजें मिल चुकी हैं, कितनी चीजें दे दी गई हैं। यही फर्क होता है लायक और नालायक में। लायक वो होता है जो चीजें दी गई हैं उसका शुक्रिया अदा करता है, नालायक वो होता है जो सब चीजें रख के भी कहता है कि तुमने हमको क्या दिया है, तुमने हमको क्या दिया है। नालायक फर्जंद कहते हैं माँ बाप से कि तुमने हमको दिया क्या है, पैदा करके छोड़ दिया। पैदा करना ही कितना बड़ा कमाल था, पैदाइश का वसीला बनना ही कितना बड़ा कमाल था, लेकिन उसको छोड़ दिया गया, और फिर जो चीज मिली उसका शुक्रिया अदा नहीं, और जो चीज नहीं मिली उसके ऊपर जो है गुस्सा। तो परवरदिगार ने कह रहा है कि अब जिन लोगों ने इन अजमतों का इनकार किया, अब उनके लिए क्या है, वअअतदना लहुम अज़ाबस सईर, उनके लिए अज़ाब सईर है। वो किस कदर नालायक है जिन्होंने जिन्होंने जो है उस चीज का इनकार किया है, उन हकीकतों का इनकार किया है, उसको झुटलाया है जिसका शुक्र वाजिब था। हम मामूली सी अजमत देखते हैं तो सर झुका देते हैं, लेकिन इतनी अजमतें दिखाने के बावजूद उस अजीम परवरदिगार का इनकार कर देना किस कदर अजाब का मौजिब है। और ये अजाब का मौजिब क्यों है, इसलिए कि आप रहमत से मुंह मोड़ रहे हैं। असल में रहमत से मुंह मोड़ना खुद अजाब का सबब है। अजाब अजाब करने के आप यही यहां से रहमत आ रही है, आपने अपना रुख मोड़ लिया रहमत से। पाकीजगी से मुंह मोड़ना ही नजासत की तरफ चले जाना है। अल्लाह ये कह रहा है कि तुम तहारत से क्यों मुंह मोड़ रहे हो, तुम रहमत से क्यों मुंह मोड़ रहे हो, तुम फजीलतों से क्यों मुंह मोड़ रहे हो, तुम इल्म और तक्वे और परहेजगारी से क्यों मुंह मोड़ रहे हो। इससे मुंह मोड़ना दर हकीकत अजाब का मौजिब है, ये खुद अजाब का मौजिब है। यानी तौहीद से मुंह मोड़ना खुद शिर्क है, खुद शिर्क में मुब्तला होना है, और शिर्क खुद अजाब का मौजिब बनता है। तो हम दुआ करते हैं कि परवरदिगार इस जिक्र खलील को कबूल फरमाए, परवरदिगार कुरान मजीद में हमें बसीरत अता फरमाए, कुरान मजीद को समझने की तौफीक अता फरमाए, परवरदिगार हमारे कुलूब को नूर वही नूर ईमान से मुजय्यन फरमाए, हमारे कुलूब को नूर मोहब्बत अहले बैत से मुनव्वर फरमाए, इमाम असर जल्लल्लाहु तआला फरजहु शरीफ के ज़हूर में ताजील फरमाए, उनको उनके रास्ते पर शुमार फरमाए।